मोहब्बत की दर्दनाक दास्तान। सांवली रात। रात का वो पहर था जब हवा धीमी और शांत थी। चांदनी आकाश से उतरकर धरती को हल्के से चूम रही थी। एक छोटे से गांव के किनारे बहती नदी के पास दो रूहें अक्सर मिला करती थीं। एक वो सांवली और मासूम लड़की हिना, और दूसरा गांव का सीधा सादा लेकिन सपनों से भरा लड़का अहमद। अहमद एक गरीब किसान का बेटा था, मगर उसके सीने में बड़े सपने थे। वो किताबें पढ़ता, नदी के किनारे आसमान को देखता और सोचता कि एक दिन वो कुछ बनकर दिखाएगा। हिना, जो अपने पिता की छोटी सी दुकान पर मदद करती थी, उसकी आंखों में शर्म, हंसी में मिठास और चेहरे पर एक सादगी थी। दोनों बचपन से एक दूसरे को जानते थे, मगर प्यार ने दिलों को तब छुआ जब वो जवान हुए। एक दिन हिना नदी पर पानी भरने आई। अहमद पेड़ के नीचे बैठा किताब पढ़ रहा था। उसकी नज़र जैसे ही हिना पर पड़ी, सब कुछ थम सा गया। हवा रुक गई, पत्ते ठहर गए और बस नदी की हल्की सरसराहट बाकी रह गई। हिना ने भी जब अहमद की आंखों में देखा तो दिल में एक हल्की सी लहर उठी। एक अनकही बात, एक अनजाना एहसास। उस दिन के बाद दोनों की मुलाकातें बढ़ने लगी। नदी के किनारे, आम के पेड़ के नीचे, खेतों की पगडंडियों पर वो छुप छुप कर मिलते। बातों से ज्यादा उनकी खामोशियां बोलती थीं। अहमद अपने सपने सुनाता और हिना अपनी हंसी से उनका जवाब देती। मगर प्यार कभी आसान नहीं होता। हिना के पिता ने उसका रिश्ता एक अमीर रिश्तेदार के बेटे से तय कर दिया। वो चाहता था कि हिना सुखी जीवन जिए, न कि अहमद के साथ गरीबी में संघर्ष करे। अहमद के पास हिना को देने के लिए प्यार तो था, मगर दुनिया की सुख सुविधाएं नहीं। ये खबर अहमद के लिए बिजली की तरह गिरी। हिना के लिए यह फैसला जैसे मौत का पैगाम था। एक शाम दोनों नदी के किनारे मिले। हिना की आंखों से आंसू बह रहे थे और अहमद की मुट्ठियां कसी हुई थीं। अहमद, अगर मैं किसी और की हो गई तो? हिना बोली। अहमद ने आसमान की तरफ देखा और धीरे से कहा, अगर तुम किसी और की भी हो जाओ, मेरे दिल में तो हमेशा मेरी रहोगी। ये शब्द हवा में घुल गए और दोनों के दिल में एक गहरा जख्म छोड़ गए। शादी का दिन आ गया। गांव में ढोल नगाड़े बज रहे थे, लेकिन अहमद के दिल में सन्नाटा था। उसने खुद को कमरे में बंद कर लिया। बाहर रोशनी थी, लेकिन उसके अंदर अंधेरा। हिना लाल जोड़े में सजी थी, लेकिन उसकी आंखों में सिर्फ अहमद की तस्वीर थी। जब बारात आई और हिना डोली में बैठी, अहमद खिड़की से चुपचाप देखता रहा। उसकी आंखों में आंसू नहीं थे, बस एक गहरी खामोशी थी, जैसे वो अंदर से मर चुका हो। हिना ने भी जाते जाते एक बार उस नदी की तरफ देखा जहां उनके सपने बने और टूटे थे। महीने बीतते गए। हिना शहर चली गई। अहमद खेतों में काम करने लगा, मगर उसके दिल में एक खालीपन रह गया। महीने बीतते गए। हिना शहर चली गई। अहमद खेतों में काम करने लगा, मगर उसके दिल में एक खालीपन रह गया। हर रात वो उसी नदी के किनारे आकर बैठता जहां वो दोनों मिला करते थे। चांदनी रात में उसे महसूस होता जैसे हिना अब भी उसके पास है, झाड़ियों के पीछे खड़ी हल्की सी मुस्कान लिए। हिना की जिंदगी महल में तो थी, मगर प्यार से खाली। उसका पति अमीर था, लेकिन बेरहम। हिना एक सुनहरे पिंजरे में बंद चिड़िया बन गई। उसे अहमद की याद आती और वो अंदर ही अंदर टूटती चली जाती। एक रात तेज बारिश हो रही थी। अहमद नदी के किनारे बैठा था। उसके हाथ में वो मोतियों का छोटा सा कंगन था जो हिना ने उसे आखिरी मुलाकात में दिया था। अचानक उसका पांव फिसला और वो तेज धारा में बह गया। सुबह गांव वालों ने उसकी लाश किनारे पर पाई। उसके चेहरे पर अजीब सा सुकून था, जैसे वो किसी इंतजार से आजाद हो गया हो। जब हिना को ये खबर मिली तो उसका दिल जैसे फट गया। वो शहर से भागती हुई गांव आई, नदी के किनारे उस कब्र के पास जहां अहमद को दफनाया गया था। वो मिट्टी से लिपटकर जोर जोर से रोई। उसके आंसू जमीन में समा गए, जैसे उसकी रूह भी वही रह गई हो। वक्त बीत गया, लोग आगे बढ़ गए, लेकिन नदी की हवा में आज भी वो कहानी गूंजती है। चांदनी रातों में गांव के लोग कहते हैं, ये अहमद और हिना की मोहब्बत की सांसें हैं। हिना ने अपनी पूरी जिंदगी अहमद की याद में गुजारी। उसने फिर कभी किसी से प्यार नहीं किया। बुढ़ापे में भी वो हर शाम नदी के किनारे आकर बैठती, उस बहते पानी को देखती और चुपचाप मुस्कुराती। मरने से पहले उसने वसीयत की कि उसे अहमद की कब्र के पास ही दफनाया जाए। जब वो मरी तो गांव वालों ने उसकी इच्छा पूरी की। अगले ही दिन दोनों कब्रों के बीच में सफेद चमेली का पौधा उगाया। गांव वाले कहते हैं, यह उनकी अमर मोहब्बत की निशानी है। यह कहानी सिर्फ अहमद और हिना की नहीं,
बल्कि हर उस मोहब्बत की है जो दुनिया और हालात के आगे हार जाती है, लेकिन रूहों में हमेशा जिंदा रहती है। सच्चा प्यार कभी मरता नहीं। वो वक्त के दरिया में बहकर भी किनारों पर अपनी पहचान छोड़ जाता है।